यहाँ पर ये कागज इस बिल्ली के हाथ में चिपका दिया जाता है, लेकिन बिल्ली समझ नहीं पाती कि ये लोग करना क्या चाहते हैं। लेकिन बिल्ली कुछ ऐसा कर देती है जो आपको हंसने पर मजबूर कर देगा। यहाँ पर ये बंदा अपनी पहलवानी दिखा रहा होता है, तो देखिए कुत्ते का क्या रिएक्शन होता है।